अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सभी खैरियत से हैं और बहुत ही प्यारी और रोशन सुबह का आगाज़ हो गया। इसके साथ हमारे व्लॉग का भी आगाज़ हो गया। करना क्या, आपने सबसे पहले जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना है, ठीक है जी। बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब करें जी। मैं आपको दिखाऊँ जी मैं क्या खा रही हूँ। मैं खा रही हूँ जी, ये मैंने पराठा बनाया है स्टोर वाला, और ये देखें जी साथ सालन है, साथ मैंने पानी रख लिया। यहाँ जी मैं बना रही हूँ अपने लिए ज़बरदस्त सा चकोर पराठा। ये देख सकते हैं आप, देसी घी वाला चकोर पराठा। देसी घी मैंने अंदर निकाल लिया, अब ऊपर लगाने लगी हूँ, अब बनाने लगी हूँ। तवा गर्म हो गया, हम इस पर डालने लगी। यहाँ एक साइड पक चुकी है और अब लगने जा रहा है जी इसको घी। ये देखिए, ये घी लग रहा है इसको। थोड़ा सा ले लेते ताकि ये अच्छा सा फ्लफी वाला पराठा हमारा बने। यहाँ देखें पिंकिश पिंकिश पराठा हमारा चकोर पराठा तैयार है। देसी घी से भरा हुआ माशाल्लाह माशाल्लाह फ्लफी और क्रिस्पी ज़बरदस्त किस्म का पराठा हमारा तैयार हो गया बनकर। ये चकोर पराठा मैं जी खाने लगी हूँ, नोश फरमाने लगी हूँ, और खूब पावर वाला ये पराठा देसी घी का, ये जी मैं खाने लगी हूँ सालन के साथ। और आज का जो भी रूटीन वर्क होगा आपसे शेयर करेंगे इंशाल्लाह। मेरे अंदर एक जीना आया हुआ था जो कह रहा था कि आज सफाई डे मनाना है। ये देखिए इसको ये जो वॉश करती है कितनी साफ हो जाएगी। सारी साइडें की आपको दिखा देती है। बहुत तार हुई, बहुत ब्राइट हो गई, साफ सुथरी हो गई। ये साइड ये जो आप देख रहे हैं ये नील पेश के निशान है नील ब्रांड के। ये तो नहीं कर सकते अभी तो नहीं, बहुत ही चमक रही है। 2 hours later. साथ ही अपने व्लॉग को करूँगी मैं यहाँ पर इख्तिताम इसलिए उम्मीद के साथ कि आप अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे, दुआ मुझे याद रखेंगे और मेरे व्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।